अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं सोजत के टॉप क्वालिटी बकरे। माशाल्लाह ये दोनों बकरे बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत ही क्वालिटी में हैं, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये दोनों बकरे खस्सी हैं। इनमें एक बकरे का वेट 120 केजी है और दूसरे बकरे का वेट 110 केजी है। और एक बकरा 2 दांत पे है और एक बकरे ने जस्ट अभी 1 दांत किया है। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ है। तो जिस किसी भाई को ये दोनों बकरे लेने में इंटरेस्ट हो वो राज भाई को दिए हुए नंबर पे कॉल करे, वो आपको ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी दे देंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह अच्छे बकरों के वीडियोस और भी आते रहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।